दोस्तों, बच्चा चाहे बूढ़ा, सब यही जानते हैं कि गाय घास खाती है और वो एक शुद्ध शाकाहारी जानवर है। गाय किसी भी जीव या पक्षी को खाने में दिलचस्पी नहीं रखती। हिंदू धर्म में गाय को लोग गौ माता भी कहते हैं। लेकिन आज आपको ये जानकर हैरानी होगी कि गाय शाकाहारी नहीं होती और वो चिकन के साथ बाकी पक्षियों को खाने में दिलचस्पी रखती है। रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत के किसी पोल्ट्री फार्म में रिकॉर्ड हुए इस वीडियो में दिखाई गई लाल नाम की गाय 48 से ज्यादा मुर्गे महीने में खा गई। जब गाय ने अपना ये रूप दिखाया तो बहुत लोगों ने बताया कि गाय ऐसा तब करती है जब उन्हें घास फूस से पर्याप्त मिनरल्स नहीं मिल पाते। शरीर में कैल्शियम और फास्फोरस की कमी पूरी करने के लिए गाय ऐसा करती है। और एक तरफ लोग ये भी कहते हैं कि गाय मांस नहीं खाती। अब आप ही बताइए कि बातों पर यकीन किया जाए या आंखों पर।